ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਪੱਗ ਨੂੰ ਹੱਥ ਪਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਰਨਾਟਕਾ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ, ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਭਵ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਮੁੰਬਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆ ਬਿਆਨ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਧਾਰਮਿਕ ਪੋਸ਼ਾਕ ਪਾ ਕੇ ਸਕੂਲਾਂ ਜਾਂ ਕਾਲਜ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੇ ਜੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਵੀ ਅਗਲਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਅਗਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹਮਲਾ ਆ ਉਹ ਦਸਤਾਰ 'ਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ? ਦਸਤਾਰ ਧਾਰਮਿਕ ਪੋਸ਼ਾਕ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਸਾਡੀ ਧਾਰਮਿਕ ਪਛਾਣ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਆਹ ਦੱਸੋ। ਜੇ ਹੈ ਤਾਂ ਸਭ ਉੱਥੇ ਵੀ ਲਾਗੂ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਕੋਰਟ ਜਿਹੜਾ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ 'ਚ ਇੱਕੋ ਕਾਨੂੰਨ ਜਿਹੜੇ ਚੱਲਦੇ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰੇ ਇੱਕੋ ਚੱਲਣਾ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਚੱਲੂਗਾ। ਮਾਈਨੋਰਟੀਜ਼ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਖਦਸਾ ਹੈ ਚਾਹੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਧਰਮ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੈ, ਇਸ ਮਸਲੇ 'ਚ ਖਦਸੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ ਸਿਆਸਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ, ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ MP ਨੇ ਉਹ ਦਸਤਾਰਧਾਰੀ ਨੇ, ਰਵਨੀਤ ਸਿੰਘ ਬਿੱਟੂ ਦਸਤਾਰਧਾਰੀ ਨੇ, ਹਾਲਾਂਕਿ PM ਮੋਦੀ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀ 2-3 ਸਾਲ ਪੰਜਾਬ ਲਾਏ ਨੇ, ਮੈਂ ਵੀ ਪੱਗ ਬੰਨ੍ਹੀ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਸਰਦਾਰਾਂ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਰਹੇ ਹੋ ਸਾਹਿਬ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਹੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝੇ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਪੰਜਾਬੀ ਹੈ ਸਾਹਿਬ, ਜੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਸਰਦਾਰ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਨਾਲ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਵੀ ਆਹ ਹਿੰਦੂ ਹੈ, ਆਹ ਸਰਦਾਰ ਹੈ, ਆਹ ਮੁਸਲਿਮ ਹੈ, ਆਹ ਕ੍ਰਿਸਚਨ ਹੈ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ 5-4 ਸਾਲ ਸਿੱਖੇ ਨਹੀਂ, ਸਿੱਖੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਹੋ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਜਪਾ ਦਾ ਅਤੇ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਗੂੜਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੇਰੇ ਅਤੇ ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਦਾ ਟੈਸਟ ਕਰਾ ਲਓ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ। ਮਨਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸਿਰਸਿਆਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕੀ ਹੈ ਜੀ, ਕਿਉਂ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਿਸਕੁਆਲੀਫਾਈ ਕੀਤਾ ਦਿੱਲੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਸ਼ੇਰ ਜਾ ਕੇ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਫੇਲ ਹੋ ਗਏ। ਜੇ ਇੱਥੇ ਕਿਤੇ ਹੋਏ ਨਾ ਵੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪੰਜਾਬੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਆਣੀ ਹੈ, ਸੁਖਬੀਰ ਜੀ ਫੇਲ ਹੋਣਗੇ, ਸਵੇਰੇ ਲਾ ਦਿਓ। ਉਹ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾਅਵਾ ਕਰਦਾ ਆ ਕਿ ਪੰਥ ਅਸੀਂ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਜੇਕਰ ਹੋਰ ਸਰਕਾਰ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਪੰਥ ਖਤਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਕਾਰਨ ਤਾਂ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰਲੇ ਹੋਏ ਆ, ਡਰਦੇ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗਰਦਨਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉੱਤੇ BJP ਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਹੈ। ਪਰ ਜਾਖੜ ਸਾਹਿਬ ਵਾਰ ਵਾਰ ਭਾਜਪਾ ਵੱਲੋਂ 84 ਯਾਦ ਕਰਵਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵੀ ਉਦੋਂ ਕਾਂਗਰਸ ਸੀ, ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਕਰਾਇਆ, ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਕਾਂਗਰਸ। ਫਿਰ ਉਹੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਮਸਲਾ ਚਾਹੇ ਹਿਜਾਬ ਦਾ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਦਸਤਾਰ ਦਾ ਹੋਵੇ, ਜਦੋਂ CAA ਐਕਟ ਆਇਆ ਉੱਥੇ ਸ਼ਹੀਨ ਬਾਗ 'ਚ ਮੋਰਚਾ ਲੱਗਿਆ, ਉੱਥੇ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਬੋਲੇ ਨਹੀਂ। ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਧਾਰਮਿਕ ਦੰਗੇ ਹੋ ਗਏ, ਫਸਾਦ ਹੋ ਗਏ, ਅੱਗਾਂ ਲੱਗੀਆਂ, ਉੱਥੇ ਆਰਮੀ ਬੁਲਾਉਣੀ ਹੈ, ਨੌਬਤ ਆ ਗਈ ਜੀ, ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਘਰੇ ਜਾ ਕੇ ਸੌਂ ਗਏ। ਹੁਣ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਸਿੱਖ ਵਿਰੋਧੀ ਨੇ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੂੰ ਚਿਹਰਾ ਬਣਾਇਆ। ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੁਪਨਾ ਉਹ ਪੂਰਾ ਹੋ ਜੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਾਤੇ 'ਚ ਪੰਜਾਬ ਪੈ ਜੇ। ਇੱਥੇ ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਨਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਖਾਧਾ ਪਿੱਤਾ ਲਾਏ ਦਾ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਅਹਿਮਦ ਸ਼ਾਹ ਦਾ, ਉਹ ਕਹਾਣੀ ਹੈ ਜੀ। ਭਾਜਪਾ ਦੇ ਮੁਕਤਸਰ ਆ ਕੇ ਬਿਆਨ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜੇਕਰ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਭਾਜਪਾ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨਹੀਂ ਬਣਾਓਗੇ ਤਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਪਟਾਕੇ ਚੱਲਣ। ਮਸਲਾ ਸਵਾ ਕਿ ਜਾਖੜ ਸਾਹਿਬ ਸਿਆਸਤ ਤੋਂ ਅਸਤੀਫਾ ਜਾਂ ਸੰਨਿਆਸ ਲੈਣ ਜਾ ਰਹੇ ਆ? ਸਾਡੇ ਕਨੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਕੌੜੀ ਅੱਖ ਸਾਡੇ ਕਨੀ ਰੱਖਦੇ, ਪੰਜਾਬ ਕਨੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੁਦਰਿਆ ਮਾਂ ਵਾਲਾ ਵਿਵਹਾਰ ਜਿਵੇਂ ਕਰਦੇ ਆ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਸਪੋਕਸਮੈਨ TV, ਮੈਂ ਹਾਂ ਸੁਰਖਾਵ ਚੰਦ। ਦੋਸਤੋ, ਇੱਕ ਰਿਪੋਰਟ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ UK ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ 4000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਦਸਤਾਰਧਾਰੀ ਸਿੱਖ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਫੌਜ ਦੇ ਵਿੱਚ 230 ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਿੱਖ ਨੇ ਦਸਤਾਰਧਾਰੀ ਜੋ ਸੇਵਾ ਨਿਭਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ USA ਦੇ ਵਿੱਚ 100 ਤੋਂ ਵੱਧ ਦਸਤਾਰਧਾਰੀ ਸਿੱਖ ਨੇ। ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ USA, UK ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਨਾਈਜੀਰੀਆ, ਫਰਾਂਸ, ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ, ਹੋਰ ਵੱਖੋ ਵੱਖਰੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਖ ਵੱਖ ਧਾਰਮਿਕ ਚਿੰਨ੍ਹ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕਰਕੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਆਪਣੀ ਸੇਵਾ ਨਿਭਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਲੇਕਿਨ ਕਰਨਾਟਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਧਾਰਮਿਕ ਚਿੰਨ੍ਹ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਜਾਣ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਮੁੱਦਾ ਉੱਠਦਾ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਿਆਸਤ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪੈਰ ਧਰਦਾ ਆ। ਅਤੇ ਇਸ ਮੁੱਦੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੁਨੀਲ ਜਾਖੜ ਇੱਕ PC ਕਰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ, ਇਸ ਕਰਨਾਟਕਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਾਂ ਹਿਜਾਬ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਦਸਤਾਰ ਨੂੰ ਹੱਥ ਪਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਸੋ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਸੁਨੀਲ ਜਾਖੜ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਮੁੱਦਾ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਨਾਲ ਸੁਨੀਲ ਜਾਖੜ ਨੇ, ਸਰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸਰ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਮੁੱਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਪੱਗ ਨੂੰ ਹੱਥ ਪਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਰਨਾਟਕਾ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ, ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਭਵ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਜਿਹਾ ਕਿਉਂ ਲੱਗਦਾ ਆ ਕਿ ਹੁਣ ਕਰਨਾਟਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨਾਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹ ਭਾਜਪਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਪਾਰਟੀਆਂ ਅਗਲਾ ਕਦਮ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵੱਲ ਵਧਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ? ਪਰਸੋਂ ਉੱਥੇ ਬੋਲੇ ਹੈ ਬੰਬਈ ਸਾਹਿਬ, ਕਰਨਾਟਕਾ 'ਚ BJP ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ, ਬੰਬਈ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਹੈ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਬੜਾ ਹੀ ਗੰਭੀਰ ਕਿਸਮ ਦਾ ਬਿਆਨ ਆਇਆ। ਗੰਭੀਰ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੀ ਇਹਦੇ ਰਿਪਰਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੇ ਆ, ਇਹਦੇ ਪ੍ਰਣਾਮ ਹੈ, ਬੜੇ ਗੰਭੀਰ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਮੁਸੀਬਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ
बिना किसी अनाउंसमेंट दे बिना कोई आके आहट नहीं कोई खड़का नहीं दरवाजा नहीं खड़का दी भी मैं आन लगी हाँ दरवाजा खोलो आ पहली एक मैं देख रहा भी जिदी धमक जिहड़ी है जी वह मैं करनाटका च सुनी है तो अपने कन्नी भी तुर सकती है वो दो तीन वड्डे कारण है एक तो जिस हाई कोर्ट करनाटका हाई कोर्ट की जजमेंट नू लेके जजमेंट भी नहीं केस हाई कोर्ट जे चल रहा उत्थे करनाटका अंतरिम फैसला जिहड़ा है अंतरिम फैसला भी नहीं जी उहदे च उन्होंने आके डिस्कशन हुई सी जी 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 ते उहदे च जज साहब ने आ कहा भी इत्थे जिहड़ी भी मैं शब्दी गल्लां कही हैं ओरल कमेंट्स जिहड़े दित्ते है वह बाहर रिपोर्ट नहीं होने उहदे बावजूद वह जिहड़ी अंदर गल्लां हुई हैं उन्होंने लैके उहदा रेफरेंस लैके उहदे वोट लैके बंबई साहब ने आ बयान देता भी बच्चे जड़े है धार्मिक पोशाक पा के स्कूलों या कॉलेज से नहीं आ सकते जी एक तो आ कारण ठीक दूजा कारण हाँ जी सरकार बैठी है जी बीजेपी उत्थे बैठी है बीजेपी केंद्र च बैठी है भी जी हरकत मैं पहला देख चुके इन्हों की क्रेडिबिलिटी अज इन्नी माड़ी है विश्वसनीयता इन्हों अगर पिछोकड़ देखिए तो मैं समझता एक बहुत वड्डा सिग्नल है जी जिहड़ा लोगों नूं समझ लेना चाहिए भी आ जिहड़ी गल चली है बहुत डूंगी गल है बड़ी सोच समझ के क्योंकि चाहे देखो माइनोरिटीज़ का जिहड़ा खदसा है चाहे वह किसी धर्म नाल संबंधित है इस मसले च खदसे सारे नूं एक पासे जिथे एक मजोरिटी जमात नूं एक हवा दिखा के पोलराइज करने की कोशिश की जानी है भी थोनू माइनोरिटीज़ मार लैणगियां इतने एक अविश्वसनीयता या इनसिक्योरिटी जी सॉरी अविश्वसनीयता नहीं इनसिक्योरिटी मेजोरिटी क्लास से पैदा करके उन्होंने भेडा वागू कट्ठे करने की कोशिश किया जा रहा है उत्थे एक बयान आना जी भी बच्चा कोई भी है किसी भी धर्म का चाहे हिजाब की गल है अज हिजाब की गल की है कल किसी होर की गल कर देंगे उन्होंने देख के मैं क्या भी साडा तो आ झगड़ा अच पहली बार नहीं हो रहा असी आ लड़ाई है जी है फ्रांस तो ही लड़ चुके हैं जी जी फ्रांस के सब तो पहला मसला उठाया से भी साढ़े जेडे सीगे गुरु के नाम लेवा जेडे बच्चे उत्थे सीगे परिवारां दे उन्हां परिवारां नूं उत्थे स्कूल च बंद करता भी तुसीं दस्तार पा के नहीं आ सकते वो लड़ाई उत्थे तां ही लड़ी है ते नाल मां भी कहा सी भी इस बैटर टू बी प्रिपेयर्ड तैयारी रखिए हो सकता कि लोड़ ही ना पवे पर तुसीं नहीं जकर साहब सॉरी तुसीं कह रहे हो तैयारी रखिए हो सकता लोड़ ना पवे तुसीं इह गल कहिंदे हो पर इह सवाल उठदा किवें आ जेकर असीं सियासत की गल कर लईए भगवंत मान एमपी ने वो दस्तारधारी ने रवनीत सिंह बिट्टू दस्तारधारी ने हालांकि पीएम मोदी ये कहिंदे ने कि मैं भी दो तीन साल पंजाब लाए ने मैं भी पग बन्नी है मेरा सरदाराना बहुत प्यार है जिस तरीके दे हुण बयान दे रहे ने ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਵੀ ਅਗਲਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਅਗਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹਮਲਾ ਆ ਉਹ ਦਸਤਾਰ 'ਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹੀ ਗੱਲ ਹੈ ਵੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਮੈਂ 2014 ਦੇ ਬਾਅਦ ਬਣੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਰਨਾਟਕਾ ਦੀ ਗੱਲ ਫਿਰ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਕਰਨਾਟਕਾ ਦੇ ਮੰਤਰੀ ਜਿਹੜੇ ਕੈਬਨਿਟ 'ਚ ਸਰਕਾਰੀ ਕੇਂਦਰ ਦੇ ਮੰਤਰੀ ਹੈ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਿਆਨ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਜਦੋਂ ਆਹ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਅਮੈਂਡਮੈਂਟ ਐਕਟ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਫੋਹਾ ਖਾ ਰਹੇ ਹੈ ਉਹ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ੀ ਹੈ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੋਏ ਖਾਣ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਉਹ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ੀ ਲੱਗਣ ਲੱਗੇ ਕੱਲ੍ਹ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਦੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਦੇ ਇੱਥੇ ਤੰਦੂਰੀ ਚਿਕਨ ਜਾਂ ਮੱਖਣੀ ਦਾਲ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਖਾਂਦੇ ਹੈ ਉਹ ਖਾਣ ਵਾਲੇ ਤੁਸੀਂ ਕੱਢ ਦਿਓਗੇ ਦੇਖੋ ਆਹ ਇੱਕ ਲੋਕਤੰਤਰ ਹੈ ਧਰਮਤੰਤਰ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਇੱਥੇ ਸਾਰੇ ਧਰਮ ਇੱਥੇ ਵੱਸਦੇ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇੱਕ ਗੁਲਦਸਤਾ ਹੈ ਜਿਸ 'ਚ ਹਰੇਕ ਕੌਮ ਹਰੇਕ ਖਿੱਤਾ ਹਰੇਕ ਕਿਸੇ ਵੀ ਧਰਮ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੈ ਹਰੇਕ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦਾ एक बछिंदा मानता है भी मैं एडा ही हकदार हाँ चाहे मैं एक बंदा चाहे मैं 100 करोड़ हाँ असी एक है जिम्मेवार फिर तुसी एक सिर्फ एक पार्टी नूं मन्नदे हो जहर एक बंदा बहुत हुंदा जहर तीली लाण वाला तो एक बंदा ही बहुत है भावनावां भड़का के दीज आर सेंटीमेंटल इशू सब धर्म के नाँ ते राजनीति होंदी आई है ते कुछ ही राजनीति हुण हो रही है इन्नी कुछ ही राजनीति मैं अपने करीबन 68 साल दे इस अपने जीवन च इन्नी कुछ ही राजनीति मैं होंदी नहीं देखी मैं पार्टीशन नहीं देखा उन्ना बुरा मैं जे नहीं पर उहदे नतीजे जिहड़े है वह अज तई लोग भुगत रहे हैं उन्होंने परिवारों नाल जिन्हां नाल मेल मुलाकात होंदी है जिन्हां ने वह खौफनाक हादसों च निकले है
उन्हां तो सुन के पता लगता भी आप ये हालात क्यों पैदा हो दीए। मेरे तो अज ही इन्ना ही कल मैं जी आवाज़ उठाई आई सी पगड़ी संभाल जिटा पगड़ी पगड़ी संभाल देखी कि बाद च कि आप कही भी असी चेते नहीं समय सिर ये नाल बेनती मैं की प्रधानमंत्री दो तीन दिनों आ रहे हैं पंजाब च आ रहे साढ़े भी इतने वो आ रहे हैं घट्टो घट एक फर्ज बनता है देश के प्रधानमंत्री होने के नाते एक विश्वास दवा के जान इतने पंजाब असी इस किस्म का कोई भी खदसा जड़ा है आ बेबुनियाद है सुनील जो कुछ कह रहे हैं ऐसे कोई अजा नहीं होगा चाहे बुमई ने कुछ किया है कि आ सारे खदसे है असी इन्हों नकार दे सिरे तो क्योंकि अज ती जदों एक इन्हों की मंत्री सी उन्होंने कहा जदों कहा भी बाकी सारे पाकिस्तान चले जाए पार्लीमेंट से खड़े होकर क्या उन्होंने फटकार लगाने की बजाय मोदी साहब ने इन्ना ही कहा कि ये ग्रामीण पृष्ठभूमि से आती हैं इनको बात करने का सलीका नहीं है। उस दिन उन्होंने दो मतलब जख्म से नून छिड़किया भी ग्रामीण पृष्ठभूमि से आने वालों को पता ही नहीं है बात करने का तो दूजे उस गल से उन्होंने ना तो उन्होंने प्रताड़ना की ना उन्होंने रोकया ये करके एक दे बाद एक चाहे फोए वाली आ गई गल च कोई होर आ गई इन्होंने गलों का कितने ब्रेक लग नहीं रहे पर यह मसले कदे बीफ दे बन जाते कदे गऊ रख्या दे बन जाते हैं कदे हिजाब बन जाता कदे नमाज बन जाती है ये मसले जिहड़े बनते हैं पर जिस तरीके दे नाल उदू बाद प्रधानमंत्री डिफेंड करते नज़र आ रहे हैं इस चीज़ नूं उन्हां दा एक बयान जो आया कि मैं पंजाब सी मोगा या तरन तारण सी उत्थे मैनूं सरदारा ने बहुत वधिया तरीके नाल रख्या चाहे उन्हां नूं ये भी पता लग गया मैं भाजपा नाल वो कहिंदे भाजपा दा ते सरदारा दा बहुत गूढ़ा रिश्ता आ। देखो तुम एक सरदारा इंगित करके यू आर सैगरीगेटिंग दैम मैं कहना भी आज वो कुछ पंजाब पंजाब च रहे हो साहब जे तुम आ ही नहीं समझे भी पंजाब पंजाबी है साहब जे इतने आके तुम एक बंदे सरदार की निगाह नाल देखते हो भी आ हिंदू है आ सरदार है आ मुस्लिम है आ क्रिश्चन है फिर तुम पांच चार साल सीखे नहीं सीखी तुम धारण मनू बादल साहब ने कि विधानसभा टोकता से जाखड़ साहब पंजाबी बोलिया करो चंकी बोल मुतियाद होना तो रिकॉर्ड पर है तो मैं क्या बादल साहब देखो जिते ती पंजाबी का सवाल है पहली गल तो तुम मैं कह नहीं सकते वड्डे हो मेरे तो मैं थोड़ा बहुत सत्कार करना पर मैनू तुम आ ना थोड़ा कोई हथियार नहीं मैं दसो मैं कि भाषा बोलना मैं हिंदी बोलूँगा मैं क्या इतने लक्ष्मीकांता चावला जी साढ़े वे भैन वो संस्कृत बोल कई बार उन्हें स्पीचा दी मैं यू कैन टेल साह तुम बहुत थोड़े लैवल की गल नहीं आ जी कहती तो जिते ती पंजाबी का सवाल है साहब मैं क्या सुखबीर बादल जी बैठे से डिप्टी सीएम सके मैं क्या जी मेरे तो सुखबीर बादल का टेस्ट करा लो पंजाबी क्योंकि वो लॉरेंस स्कूल पढ़े है सनावर हिमाचल से उत्थे पंजाबी है ही नहीं सिलेबस मैनू नहीं पता भी उन्होंने पंजाबी पढ़ी है कि नहीं पढ़ी घरे बैठ के कोई ट्यूशन ला के नहीं मैं बड़ मैं देखे जी उन्होंने उलझते देखे जो पंजाबी से कोई सवाल जवाब देना पै जाता से असैम्बली से दो तीन वर्ड का जो अखर का जो शब्द से पढ़ जाते चार शब्द होए नहीं अखर तो मैं बादल साहब उलझ जाते सुखबीर जी तो मैं देख लिया पता नहीं पर मैं क्या जी मेरा टेस्ट करो ए फेल होंगे मैं फर्स्ट क्लास फर्स्ट पास होंगे पर मैं क्या बादल साहब मेरा पंजाबी होने वास्ते पंजाबी आना ना आना बेमायना है मैं गुरु महाराज की साढ़े पहली पातशाह जो कुछ क्या मानस की जात से पहचान मैं अंदर धारण कर रखे साहब मेरा सिखी स्वरूप ही जड़ा नहीं पर मैं इन्हों तो थोड़े जेडे बैठे है तो सो कॉल्ड अपने आप जेडे कहते हैं कहें हो सकता अमृत भी छकया हो सच्चा सिखा मैं मैंने तो मेरे पिता ने एको गल सिखाई है जिते ती ए जड़िया गल् पंजाबी बोलिया करो नहीं बोलिया करो मैं तो अज भी क्योंकि अपना चैनल है मुद्दों बड़ा प्रमुखता नाल पंजाब नाल जुड़ी है साढ़े सभ्याचार साढ़े विरासत साढ़े विरसे निगाह रखते हो मैं तुम सुखबीर जी वाली गल मजाक च लै ली मैं देखा तुम हस पे जो मैं क्या पंजाबी का टेस्ट कराओ मनजिंदर सिंह सिरसे और नहीं पता की होया जी क्यों उन्होंने डिसक्वालीफाई किया दिल्ली गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी का क्योंकि मेरे शेर जाके पंजाबी च फेल हो गए जे इतने कितने हुए ना भी अकाली दल का प्रधान पंजाबी पढ़िया लिखा आनी है सुखबीर जी फेल हो गए सवेरे ला दो जे कि कोई मेरी गल सुनते हैं अपने की नाम इन्हों का ब्रह्मपुरा साहब हूँ रलता गए जी उतारना है तो एक मता पवा दो पंजाबी आनी जरूरी है जो सवेरे ना लत्त जाए तो मैंने बिठा लियो पर उन्हों का दावा रहा आ अकाली दल दावा करता आ कि पंथ असी सुरक्षित बनाया हो जेकर होर सरकार आ जाती है पंथ खतरे के विच है तो मैं तो उन्होंने बेनती की कल पंथ के जेडे राखे बने फिरते हैं पंथ रतन बने फिरते हैं पंथ के रखवाले है जेडे कोई माड़ा मोटा हा का नारा ही ला दौ कि कह दौ कल बाद
बिपता आप होगी फिर लोगों को कहूँगा आओ धरने लाइए क्यों धरने लाइए मोर्चा लाइए हुणे ला दे मोर्चा खबरदार पंजाब कनी कौड़ी अक फिर ना बोलण दा कारण भी की हो सकदा कारण तां तुहाडे सामने रले हुए है डरदे है उन्हां दी गर्दना जिहड़ियां है उत्ते बीजेपी दे हत्थ च है जी इन्हां दे तां हुण रेड पई है साडे वाले चीफ मिनिस्टर साहब दे उन्हां वाले तां फाइल अजे भी बकाया पई उत्थे जलंधर पई है किसे टाइम ही चक के लै जाणगे बोले कौन पर जाखड़ साहब वार वार भाजपा वालों 84 याद करवाई जा रही है चोणां दे विच कहा जा रहा भी उदों कांग्रेस सी सारा कुछ कांग्रेस ने कराया सिखां नूं पसंद नहीं करदी कांग्रेस देखो सिख जिहड़े है किसी के कहण नाल नहीं चलते सर कुछ कह दें भी मोदी साहब ने कहता या सुखबीर जी ने कहता अपना फैसला आप लैण दी आई एक अणख है जी साढ़े जी पंजाबियों अणख ही बहुत है ये वास्ते टुट जाणगे झुकदे नहीं सानू निम के प्यार नाल तां खूह च कहो छाल मारनी मार देंगे पर जो ऐ कोई कर देना साडे नाल धक्का करके तो उस कोई भी पार्टी जी कांग्रेस ने कोई गलत किया कांग्रेस ने भुगते सब 35 साल तो ज़्यादा समा हो गया भुगते सब पर लोग साढ़े दिल भी बहुत व्डे है सब जिगरे जुगरे का मन जी इन्हों छाती का पता नहीं जेडे कहते 56 इंच का पंजाबियों का जोड़ा जिगरा है मापिया नहीं जा सकता सब फीता ही नहीं बनया कोई जो पास हो एडा व्डा जिगरा है जिसे करके साडे वर्गे कमले भी इतने तुरे फिरते हैं अभी भी शान ठोक के कहने पंजाबियाँ हो भी पाओ अख जाके पा के गल करो कि कोई कल मनु आ कह दे भी तू तो बई मोना है तो आ पंजाब तेरा नहीं मनु मैं कहूँ तू है कौन मैं कहना मैं तेरे तो सच्चा पंजाबी हाँ सो ए गल छोटी गल है जे प्रधानमंत्री ने इस किस्म की गल कही है हिंदू सिख वाली गल करके भी सिखा ने हरेक पंजाबी इतने जोड़ा बैठा है वड्डे दिल का मालिक है तुसी पंजाब की गल करो पंजाब वास्ते कोई अच्छाई की गल करो यह कमां च पै गए तुसी आम आदमी पार्टी पंजाब की गल नहीं कर रही कल तुसी बहुत बड़ा दोष लाया कि आम आदमी पार्टी बीजेपी दे नाल रल के काम कर रही है प्रैस कॉन्फ्रेंस की है पर जिस तरीके दे नाल आम आदमी पार्टी अपने आप नूं प्रचार रही है वह कहती है कि असी पंजाबियों का भला करांगे ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਦੇਖੋ ਐਵੇਂ ਬੇਮਤਲਬ ਦੇ ਲਾਂਛਨ ਮੈਂ ਕਿਸੇ 'ਤੇ ਲਾਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਸਭ ਦੇਖੋ ਜਦ ਤਾਈਂ ਕੋਈ ਤੱਥ ਨਾ ਹੋਏ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਿਸਰਚ ਕੀਤੀ ਸੀ ਸਾਰੇ ਅੰਕੜੇ ਦਿਖਾਏ ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਤੱਖ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜਾ ਹੈ ਮੈਂ ਫਿਰ ਉਹੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਮਸਲਾ ਚਾਹੇ ਹਿਜਾਬ ਦਾ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਦਸਤਾਰ ਦਾ ਹੋਵੇ ਜਦੋਂ CAA ਐਕਟ ਆਇਆ ਉੱਥੇ ਸ਼ਹੀਨ ਬਾਗ 'ਚ ਮੋਰਚਾ ਲੱਗਿਆ ਉੱਥੇ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਬੋਲੇ ਨਹੀਂ ਜਦੋਂ ਟਰੰਪ ਉਦੋਂ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਸੀ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਦਿੱਲੀ ਆਏ ਉੱਥੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਧਾਰਮਿਕ ਦੰਗੇ ਹੋ ਗਏ ਫਸਾਦ ਹੋ ਗਏ ਅੱਗਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਉੱਥੇ ਆਰਮੀ ਬੁਲਾਉਣੀ ਹੈ ਨੌਬਤ ਆ ਗਈ ਜੀ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਘਰੇ ਜਾ ਕੇ ਸੌਂਗੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਮੁਸਲਿਮ ਸਮੁਦਾਇ ਜਾਂ ਹਿੰਦੂ ਸਮੁਦਾਇ ਨੂੰ ਵੰਡ ਪਾਉਣ ਵਾਲੇ ਚੱਕਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਸੰਭਾਲਿਆ ਤਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਇੱਥੇ ਮਿਨੋਰਟੀ ਬਸਦੀ ਹੈ ਸਭ ਕੌਣ ਬਾਂਹ ਫੜੂਗਾ ਬਾਂਹ ਫੜ ਲੈਣਗੇ ਜੇ ਆ ਫਰਕ ਕਰ ਲੈਣਗੇ ਜੇ ਅੱਜ ਹਿਜਾਬ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਕੱਲ ਦਸਤਾਰ ਵਾਸਤੇ ਬੋਲ ਦੇਣਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਸਿੱਖ ਵਿਰੋਧੀ ਨੇ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੂੰ ਚਿਹਰਾ ਬਣਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਸਤਾਰਧਾਰੀ ਦਾ ਦੇਖੋ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵਿਰੋਧੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਡੋਂਟ ਪੁੱਟ ਵਰਡਸ ਇਨ ਮਾਈ ਮਾਊਥ ਆਈ ਰਿਕੁਐਸਟ ਯੂ ਬਟ ਜਿਗਰਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸਾਹਿਬ ਪੰਗਾ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਜਿਗਰਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੁਣ ਕਿਸਾਨ ਕਿਹੜੇ ਗੱਲੋਂ ਜਿੱਤੇ ਆ ਸਾਹਿਬ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਕੋਲ ਤਾਂ ਟੈਂਕ ਤੋਪਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਹੀ ਕਰਤਾ ਉਹਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਉਹ ਜਿੱਤੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਗਰਾ ਸੀਗਾ ਜਾ ਕੇ ਜੱਫਾ ਪਾ ਲਿਆ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਧੱਕਾ ਹੋਣ ਲੱਗਿਆ ਧੱਕਾ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਹੋਣ ਦੇਣਾ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਦਸਮ ਪਿਤਾ ਨੇ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਧੱਕਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦਿੰਦੇ ਧੱਕੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਸਿੱਖ ਖੜਦੇ ਫਿਰ ਕੋਈ ਸੌਫਟ ਕਾਰਨਰ ਲੱਭਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸੌਫਟ ਕਾਰਨਰ ਨਹੀਂ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਪਤਲੀ ਗਲੀ ਭਾਲਦੇ ਆ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਮੈਂ ਰਾਜੀ ਵੀ ਰੱਖਾਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਰਾਜ ਵੀ ਕਰ ਲਾਂ ਇਹ ਲੋਕ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈ ਵੀ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੁਪਨਾ ਉਹ ਪੂਰਾ ਹੋ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਾਤੇ 'ਚ ਪੰਜਾਬ ਪੈ ਜੇ ਇੱਥੇ ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਨਾ ਕਹਿੰਦਾ ਖਾਧਾ ਪਿੱਤਾ ਲਾਹੇ ਦਾ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਅਹਿਮਦ ਸ਼ਾਹ ਦਾ ਉਹ ਕਹਾਣੀ ਹੈ ਜੀ ਵੀ ਆਹ ਅਸੀਂ ਨਾਮ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੱਟਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚੜਾ ਦਈਏ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਆਪਿਆਂ ਨਾਸੀ ਵਸੂਲ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਥੋਂ ਲੁੱਟ ਖਸੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰਨੀ ਹੈ ਰਲੇ ਹੈ ਉਹ ਇੰਨੇ 'ਚ ਰਾਜੀ ਹੈ ਵੀ ਸਾਡੇ ਖਾਤੇ ਅਸੀਂ ਚੜਵਾ ਲਈਏ ਆਪਦੇ ਮੇਰੀ ਸੋਚ ਹੈ ਗਲਤ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਸ ਮਾਈ ਦ ਵੇ ਹੈ ਮੈਂ ਜਿਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ ਦੇਖਦਾ ਮੇਰੀ ਸਮਝ 'ਚ ਹੈ ਵੀ ਆਹ ਇੱਕ ਬੜੀ ਗਹਿਰੀ ਸਾਜਿਸ਼ ਹੈ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਉੱਥੇ ਬਿਆਨ ਆਉਣੇ ਕੋਰਟ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਆਨਰੇਬਲ ਜੱਜ ਕਹਿ ਰਹੇ ਵੀ ਆ ਬਾਹਰ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣੀਆਂ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਜਿਹੜੇ ਐਡੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਅਹੁਦੇ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੈ ਉਹਦੇ ਇਸ ਕੰਟੈਂਪਟ ਆਫ ਕੋਰਟ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਰਿਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਹਰ ਉਹ ਬਿਆਨ ਠੋਕ ਰਹੇ ਹੈ ਵੀ ਆ ਤਾਂ ਬੰਦ ਕਰੋ ਇਹ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹਿਜਾਬ ਪਾ ਕੇ ਹਿਜਾਬ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਧਾਰਮਿਕ ਜਿਹੜੀ ਪੋਸ਼ਾਕ ਹੈ ਉਹ ਪਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਦਸਤਾਰ ਧਾਰਮਿਕ ਪੋਸ਼ਾਕ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ
साड़ी धार्मिक पहचान है या नहीं आ दसो जे है तो सब उत्थे भी लागू होंगे कोर्ट जिहड़ा कानून है हिंदुस्तान एक कानून जिहड़े चलते है वह सारे एक चलना इतने भी चलूगा सब सुरक्षित कौन रख सकता अच्छी सोच का जिहड़ा लीडर है सब अच्छी सोच का लीडर जिगरे वाला लीडर जिहड़ा अपने निजी मफादा वास्ते धर्म का इन्हां छोटियां गल्लां च ना पै के जिहड़ा कर सकदा है उहनूं इस गल च क्योंकि क्योंकि जे जाखड़ साहब की चोन नहीं हुई तो जाखड़ साहब ने आप ये गल कही सी कि मेरे नूं 42 वोटां पईआं पर उदू बाद मेरे लिए एक शब्द वरत्या गया सी कि पंजाब दा सीएम दस्तारधारी सिख चाहीदा बिल्कुल ठीक वो गलत नहीं किया मैं तो कह रहा भी वो जिहड़ा उस दिन अकाल तख्त साहब दे जथेदार साहब यानी हरप्रीत जी का जो बयान है सी सुनहरे अखर च लिखने वाला है बिकॉज जो कंटेक्सट उन्होंने कहा जो हालात से क्या वो पंजाबीयत का एक सुनहरा दिन सीगा उस दिन ये वो तो अज भी उस गल से खड़े सब अज जे लोगों ने मैनू इस गल का मैं कदे नहीं कहा मैं बनया कि नहीं बनया मन तो आई गल है भी इन्होंने पवाड़ा पाता जेडे काम AK-47 की गोलियां नहीं कर सकियां इतने ISI नहीं कर सकी वो काम मैं जबान नाल करना चाहते जबान नाल पवाड़े पा रहे हैं उस गल के खिलाफ मैं बोलिया सी मैं नहीं कहा भी कौन कर सकता है नहीं कर सकता की किया जथेदार साहब ने उन्होंने कहा भी पंजाब का मुख्यमंत्री एक अच्छा इंसान होना चाहिए हिंदू सिख का तो पंजाब से कोई मसला ही नहीं अच्छा इंसान जिहदा दिल पंजाब वास्ते धड़कदा हो देखो किड्डी वड्डी गल है सर समझे तो एक बयान होर मैं याद आ रहा एक मंत्री भाजपा के मुक्तसर आके बयान देंगे ने कि जेकर पंजाब च भाजपा की सरकार नहीं बनाओगे तो पाकिस्तान च पटाके चलणगे देखो हमेशा भूत हवा दिखा के डराई जाते हैं आई हिंदुस्तान है ये असी 47 तो आजाद होए हाँ इतने असी इतें खड़े हैं उत्थे पटाके चलते रहन असी उन्होंने पटाके भी देखे उन्होंने दे बंब भी देखे सानू तो पंजाबियों को दसी जाते जी जी असी तो उत्थे हिक डाई बैठे हैं बॉर्डर से असी उन्होंने वो पंजाबियों तो चालू है देशभक्ति की गल कर रहे थे देशभक्ति वो लोग कर रहे हैं जिन्होंने कितने देशभक्ति के नेड़ दी नहीं लगे सर आ देशभक्ति अपने आप नूं कुआण दा नैशनलिज्म नूं जिन्हों मार्केट करते फिरते है BJP वाले ए उत्थे कदों सी जदों इत्थे डांगां चल रही सीगियां उत्थे गोलियां चल रही सीगियां महात्मा गांधी वर्गे एक नाजुक जे इंसान नूं डांगां खाणियां पै रही सी लाला लाजपत राय दे छाती दे वजीआं उत्थे उदों कित्थे सी जदों शहीद आजम भगत सिंह जी ने इस छोटी जी उम्र दे अंदर फांसी लै उन्होंने लाई गई कित्थे सीगे उदों तो नहीं सीगे अज इन्हां नूं अख्तियार देते उस गल का जिहड़े लोग है देशभगति का इन्होंने मनोपली बना के बह गए कि देशभगति है सर देशभगति का है सारे की कदर करनी सीखो भगत सिंह जी ने जो कुरबानी दी आ नहीं कहा भी मैं सिखा लैके दे रहा जी उन्होंने आ नहीं कहा मैं मुसलमानों लैके दे रहा या मैं हिंदुओं लैके दे रहा उन्होंने कहा हिंदुस्तान आजाद कर रहा उस हिंदुस्तान का इन्हों रख संभाल के रखना फर्ज बन जगह साहब कांग्रेस लैके एक दो सवाल जरूर ने की हालात लगते हैं तुहाडे बयान तो बाद अज जसबीर डिंपा का बयान आता है ट्वीट के उत्ते उन्होंने सीधा सीधा जो उन्होंने शब्द लिखे कि बाड़मेर का ठग धोखा कर गया देखो उन्होंने किहड़ी कंटेक्स्ट च की गल्लां की है मैं डिंपा साहब के बेसिस से मैं कुछ नहीं कहना चाहता मैं जिहड़ी गल की है मैं एक प्रतख गल जिहड़ी उन्होंने पब्लिकली एक ऑन रिकॉर्ड नैशनल TV से बयान दिते है मैं उस बयान नूं नकारे जी वो बयान जिहड़ा है कांग्रेस की आइडियोलॉजी नहीं उन्हां दी आपदी आइडियोलॉजी हो सकती है उन्होंने हो सकता महसूस होंदा है जे मैं कितने सिख परिवार से होंदी तो शायद मैं चीफ मिनिस्टर बन जाती इस करके उन्होंने कहता इनफेरियोरिटी कॉम्पलैक्स होना है मेरे तो है नहीं सब मैं तो देखो मैं अज थोड़े राही फेरा कहना चाहना आई एम नॉट अ सैकेंड क्लास सिटीजन पंजाब के अंदर मल्टी टीयर सोसाइटी है ही नहीं जी एवरी पंजाबी इज़ अ फर्स्ट क्लास सिटीजन आई एम ए प्राउड फर्स्ट क्लास सिटीजन ऑफ पंजाब बस मुकदी जी गल है उन्होंने होना मन तक कोई है नहीं मसला सवाल कि जाखड़ साहब सियासत तो अस्तीफा या सन्यास लैन जा रहे हैं देखो एक्टिव पॉलिटिक्स मैं इलेक्शन नहीं हूँ लड़ना जी मैं जो देख लिया भी जो आने वाले समय के मैं कितने भी आने वाले जो गल की मैं आने वाले समय की गल की हूँ तो मैं लड़ ही नहीं रहा साहब जी जो लड़ना से मैं देख लिया साहब आई हैव मैनू राजनीति जिथे इस किस्म के वातावरण के अंदर मैं समझिया भी मैं जिथे तुसी कह रहे हो पहला ना रफड़ पिया खड़ा है जी, मैं जी, होर जाके आपदा विचाले नकारा बजांदा फिरा बिल्कुल आई एम वेरी कंटेंट मैनू मेरी कांग्रेस पार्टी ने खास तौर पर सोनिया जी दे राहुल गांधी ने ते सारे पंजाबियों ने एडा मैनू प्यार मान सत्कार बख्शिया एडा मेरे ते उन्हां दे एहसान है मैं तो चुका ही नहीं सकता किसी भी मैं रूप से रहूँगा आई विल सर्व टू द बेस्ट ऑफ माई एबिलिटी वो करा सेवा करा पार्टी खड़े हैं सब
पार्टी लोग आ पार्टियां दे गल्लां वैसे ही उस किस्म के लोग नहीं जिहड़ा तुसीं ऐ करके छड्ड के किहड़ी है की गल्लां सब आंदियां रहिंदियां जांदियां रहिंदियां गल्लां साडे वास्ते बड़ी मामूली गल्ल है लोगों का विश्वास जितया सी आ कमाई है साडी या नाम कमा लो जी या पैसे कमा लो तुसीं बस तां नाम कमाया लोगों की कृपा करके कमाया वाहेगुरु की मेहर रही है भी आपका ठीक करके निकलिया थे इस करके पर अज मेरी आए वाहेगुरु तू मैं अरदास करूँगा कि पंजाब से देखियो मेहर भरे हाथ रखियो आ जिहड़ा भाईचारक सांझ है बड़ी औखी कमाई है बड़ी कदों के बाबे नानक ने उदों जो सानू सिखाया इहदे च इस किस्म के छोटे सोच के लोग आ के गंद ना पा जाण अज किसी को सरकारां दिल्ली बैठी हैं या कर्नाटका बैठी हैं साढ़े कहीं पता नहीं क्यों कौड़ी अख साडे कहीं रखते पंजाब कहीं हमेशा मतरे आ माँ वाला व्यवहार जिवें करते हैं असी देखो पंजाबी एक इज्जत मान दे भुखे आ सानू होर कुछ चाहिए नहीं सर अजे भी तुसी जो कुछ तुसी देखे है जिस तरह घटन वापरी है जिस तरह करोना का समय की लो जिहड़े किसानी संघर्ष लो पंजाबियों के दर खुले है करोना जे पंजाब के हरेक थां हरे अमरीका च लंगर पंजाबियों ने लाई बैठे सीगे सर मैं पिछले रीसेंटली उत्थे कहिंदे वैनकूवर कोल बड़ा फ्लड आ गया जी ये वो सारा कुछ कट्ट गया उत्थे भी पंजाबी कहिंदे मैं देखिया वैनकूवर कोल जिहड़ा विक्टोरिया वो बोट लैके कि किराए ते लैके उहदे ते लंगर लग के दाल लंगर उत्थे छका के आए इन्हां पंजाबियों नूं तुसीं इस कौड़ी अख नाल क्यों देखदे आ बीजेपी वाले पता नहीं सर मेरे समझ दी इह थैंक यू सर बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू थानू इंतजार करना पिया कोई गल नहीं सर क्योंकि इलेक्शन दे माहौल च तुसी आए हो जाना अपने आप में उत्थों जदों इजाजत मिलदी है थोड़ा बहुत बहुत, बहुत मेहरबानी सो साडी भी अपील यही रहिंदी है कि जिसनों भी चुनना है सच्चे दिलों चुनना है तो कोई शरारती अंसर अजिहा ना आवे जो पंजाब का माहौल खराब करे सो ऐतकी वोट का अधिकार की वरतों जरूर करो सुचजे ढंग ना करो सुचारू ढंग ना करो